નમસ્કાર મિત્રો, આજે હું એક અદ્ભુત રચના લઈને આપની સમક્ષ આવ્યો છું. પદ્મિની ગોરા બાદલ નરેન્દ્ર મિશ્રા રચિત છે. મિત્રો, ભારતીય સંસ્કૃતિની અંદર આતિથ્ય સત્કારનું એક પ્રોસિજર છે અને એ પ્રોસિજરની અંદર જ્યારે આપણા ઘેરથી કોઈ મહેમાન પાછું જતું હોય ત્યારે આપણે એને દરવાજા સુધી મૂકવા જતા હોઈએ છીએ. અને એ જ પ્રોસિજર ફોલો કરતા જ્યારે રત્નસિંહ ખિલજીને દરવાજા સુધી મૂકવા જતા હોય છે ત્યારે ખિલજી એમને છળથી બંદી બનાવી લે છે. એ ઘટના અને એ પછી જે ઘટના ઘટે છે એનું અદ્ભુત વર્ણન આ કવિતામાં આવરી લેવામાં આવ્યું છે. दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी. रावल रत्न सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, काल गई मित्रों से मिलकर दाग किया खिलजी ने. फिर खिलजी का चित्तौड़ दुर्ग में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य पर फिर अंधियारा छाया. 10 दिन के भीतर यदि न पद्मिनी का डोला आया, यदि न रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो राणा रत्न सिंह का शीश कटा पाओगे, शाही शर्त न मानी तो पीछे पछताओगे. दारुण संवाद लहर सा दौड़ गया रण भर में, या बिजली की तरक छितर से फैल गया अंबर में. महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सती तो मजबूर, जुल्म विजयीश्वर में बोला था. रुष्ट हुए बैठे थे सेनापति गोरा रणधीर, जिससे रण में भय करती थी खिलजी की शमशीर. अन्य अनेकों मेवाड़ी योद्धा रण छोड़ गए थे, राणा रत्न सिंह के संग जिनसे नाता तोड़ गए थे. હવે આમાં ઘટના એવું હતું, જ્યારે એ વસ્તુ ફિક્સ થાય છે કે ખિલજી પદ્માવતીને જોશે તો કઈ રીતે જોશે, તો કે રાણી ઊભા રહેશે તળાવ કાને, તળાવની અંદર એનું પ્રતિબિંબ પડશે, પ્રતિબિંબ એ અરીસામાં ઝીલવામાં આવશે અને એ અરીસામાંથી ખિલજી જોશે. ત્યારે ગોરા નામના એમના સેનાપતિ એમની પાસે હોય છે, રત્નસિંહ પાસે, અને એને એમ કહે છે કે આપણા ઘરની સ્ત્રી છે, આપણા ઘરની લક્ષ્મી છે, એને આપણે પરપુરુષને શા માટે બતાવવાની, પ્રતિબિંબમાં પણ શા માટે. ત્યારે રત્નસિંહે એવું કહેલું કે તમે છો ને રજપૂતી થાટમાં રહેવાવાળા માણસો છો, તમે બસ મારો મરોમાં માનવાવાળા વ્યક્તિ હતા, પણ આ રાજનીતિ છે, રાજનીતિમાં તમને ખબર ના પડે. ત્યારે ગોરાને લાગ્યું ખોટું અને એ એમનો સાથ છોડીને ત્યાંથી જ જતા રહે છે. पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, वन वन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला. गोरा से पद्मिनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित जवान नहीं मिट पाया. बोला मैं तो बहुत तुच्छ हूँ, राजनीति क्या जानू, निर्वासित हूँ राजमुकुट की हट कैसे पहचानू. बोली पद्मिनी समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की यान गई घाव नहीं भरने का. दिल्ली गई पद्मिनी तो पीछे पछताओगे, जीते जी रजपूती कुल पर दाग लगा जाओ. राणा ने जो कहा किया वो माफ करो सेनानी, यह कह करके गोरा के कदमों में झुकी पद्मिनी रानी. हाय हाय क्या करती हो गोरा, पीछे हट बोला और राजपूती गरिमा का प्रतिधक उठाता सोला. महारानी हो तुम, सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्नि गंधा हो. जब तक गोरा के कंधों पर दुर्जय शिष्य रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा. तुम निश्चित रहो महलों में देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का बानी. राणा के वापस आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक प्रहर तक सर कटने पर धड़ युद्ध करेगा. एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, महाप्रलय के घोर प्रपंच भी न रोक पाएंगे. शब्द शब्द मेवाड़ी सेनापति का था तूफानी, शंकर के डमरू में जाएगी जैसे वीर भवानी. दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी. खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यासा बैठा था ज्वाला पी लेने को. गोरा का आदेश हुआ, सज गए 700 डोले, और बाकुरे बदे श्री गोरा सेनापति बोले, खबर भेज दो खिलजी पर पद्मिनी स्वयं आती है, अन्य 700 सखिया भी वो साथ लाती है. स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, दिल पर पत्थर रखकर भीगी आंखों से विदा किया था. और 700 सैनिक जो यम से भी भिड़ सकते थे, हर सैनिक सेनापति था, लाखों से लड़ सकते थे. एक एक कर बैठ गए सज गए डोले पल में, और मन मिटने की होड़ लग गई थी मेवाड़ी दल में. हर डोली में एक सैनिक
चार उठाने वाले, पांचों ही शंकर की गण की तरह समर मत वाले। बच कुछ शंख सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि से दशो दिशा लहराई। गोरा बादल के अंतस में जगी ज्योत की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़ दुर्ग को फिर जी भर कर देखा। कर प्रणाम चढ़े घोड़ों पर शुभग अभिमानी, देशभक्ति की निकल पड़े लिखने अमर कहानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। एक दिन जा पहुंची डोलिया खिलजी के सरहद में, उधर दूध पी जा पहुंचा खिलजी के रंग महल में। बोला सहनशाह पद्मिनी मल्लिका बनने आई है, रानी अपने साथ हुस्न की कलियां भी लाई है। एक मगर फकत फरियाद उसकी पूरी करवा दो, राणा रत्न सिंह से एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा कहे फौरन हुक्म दिया था, बड़े शौक से मिलने का शाही फरमान दिया था। ये फरमान दूत ने गोरा तक पहुंचाया, गोरा झूम उठे सन बादल को पास बुलाया। बोले बेटा वक्त आ गया अब काट मरने का, मातृभूमि मेवाड़ धरा का दूध सफल करने का। ये लोहार पद्मिनी विश्व में बंदी गृह जाएगा, केवल 10 डोलिया लिए गोरा पीछे ढाएगा। ये बंधन काटेगा, हम राणा को मुक्त करेंगे। घोड़े सवार उधर आगे की तैयार रहेंगे, जैसे ही राणा आवे वैसे बांधी बन जावे और उन्हें वो चित्तौड़ दुर्ग पर सकुशल पहुंचाए। अगर भेद खोल गया वीर तो पलकी दिन न करना, और शाही सेना लहरा कर आए तो बढ़कर रन करना। राणा जिए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना, और एक यौवन को भी उस पद पर पांव न धरने देना। मेरे लाल लाडले बादल आन न जाने पाए, तिल तिल कटमन्ना मेवाड़ी मान न जाने पाए। ऐसा ही होगा काका, राजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में भी गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आ बेटा बादल सीने से तुझे लगा लो, हो न सके मिलन अंतिम लाड लड़ा लो। यज्ञ करके बादल को गले लगाया, धरती कांप गई अंबर का अंतस मन भरा आया। सावधान का पुनः पथ पर बड़े गोरा सेनानी, पूछ लिया बढ़कर के बूढ़ी आंखों का पानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। गोरा की चातुली चली, राणा के बंधन काटे, छाट छाट कर साहिब पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पछताए, सेनापति की नमक खलाली देख नैन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही संकित था, वो मेवाड़ी चट्टानी वीरों से आतंकित था। जब उसने लिया समझ के पद्मिनी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा, निकल पड़ा दीदी दल का, बजने लगा नगाड़ा। गोरा की दृष्टि फिरी, राणा को समझाया, रणमत वाले को जबरन रोका, चित्तौड़ पठाया। राणा चले तभी शाही सेना लहरा कर आई, खिलजी की लाखों तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा, दुश्मन को भागने जाने देना, रत्न सिंह को काट कर ही वीरों दम लेना। टूट पड़ो मेवाड़ी शेरो बादल से गर्जा, हर हर महादेव का गर्जा नभ वैदी जयकारा। निकल डोलियों से मेवाड़ी बिजली लगी चमकने, काली का खप्पर बनने तलवारें लगी खटकने। राणा के पथ पर शाही सेनापति तनिक ही बड़ा था, पर उस पर तो गोरा हिम गिरीशा अड़ा खड़ा था। कहा जफर से एक कदम भी आगे बढ़ न सकोगे, यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। रत्न सिंह तो दौड़ना, उनकी छाएं तुम्हें मिलेगी, दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी जलेगी। यह कर के महाकाल बन गोरा रण में हुंकारा, काटने शीश बही समर में रक्त की धारा। खिलजी की असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे, मगर मानो वे रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता है अगणित पापों से, पुष्प खिला रहता असंख्य कांटों के संतापों से। वो अकेला मेवाड़ी से लाखों से लड़ता था, बड़ा जिस तरफ भी वीर उधर ही विजय मंत्र बढ़ता था। यह भीषण रण से दहली थी दिल्ली की दीवारें, गोरा से टकरा कर टूटी खिलजी की तलवार है। मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था, गोरा की सांघा पर अरी ने छिपकर वार किया था। वहीं गिरे वीर पर गोरा जफर सामने आया, शीश उतार दिया धोखा देकर, मन में हर्ष आया। मुगलवारे मेवाड़ी सिर का धड़ भी दौड़ा, किया सिर पर वार की जैसे गिरा तोड़ा। एक बार में ही शाही सेनापति चीर दिया था, जफर मोहम्मद को केवल धड़ ने निर्जीव किया था। ज्यों ही जफर कटा शाही सेना का साहस लर्जा,
काका का धड़धक बादल सी महारुद्र सा गर्जा। अरे कायरों नीच मांगड़ो छल में रण करते हो, किस बूते पर जवां मर्द होने का दम बढ़ते हो। यह कह करके गोरा उस क्षण बिजली बनकर टूटा था, मानो अंबर से अग्नि सीरा छूटा था। ज्वालामुखी वहत हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियों दोहराएगी बादल की रण रंग कहानी। अली का शत्रु का भाला लगा पेट में आते निकल पड़ी थी, जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खींची खड़ी थी। कसकर बांध लिया हाथों को केसरिया पकड़ी से, रण चकड़ी का नव प्रलंग कर मृत्यु सम्मुख खड़ी से। अब बादल तूफान बन गया, शक्ति बनी फौलादी, मानो खप्पड़ लेकर रण में लड़ती हो आजादी। उधर वीरवर गोरा का धड़ आर्दल पात रहा था, और इधर बादल शिलासों से बूदल पात रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जैम करी लड़ी लड़ाई, उस दिन समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई। मगर हुआ परिणाम की जो होना था, उनको तो कण कण अड़ी के सोनता में धोना था। अपनी सीमा में बादल सकुशल पहुंच गए थे, गोरा बादल तिल तिल कर रण में खेद गए। एक एक कर मिटे मेवाड़ी वीर सिपाही, रत्नशिव पर लेकिन रंचक आंच ना आने पाए। गोरा बादल के सौ पर भारत माता रोई थी, उसने अपनी दो ज्वलंत मनिया खोई थी। धन्य धरा मेवाड़, धन्य गोरा बादल अभिमानी, जिसके कारण रहा पद्मिनी का सतीत्व अभिमानी। दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, चंदन है राजस्थानी, चंदन है राजस्थानी।